छोटी सी उम्र में हमको ये समझ में आया है, अरे प्यार मोहब्बत कुछ नहीं होता, सब पैसे की मोह माया है। जब तक तेरे पास पैसा है पूरी दुनिया पूछेगी तू कैसा है। रिश्ते मत बनाओ, सिर्फ पैसा कमाओ। जब लोग अपनों की बुराई गैरों से करने लगे तब समझ जाना बेटा कि अब रिश्ते बदलने लगे। अरे इंसान तो आधा तभी मर जाता है जब वो अपने सबसे नजदीकी इंसान से धोखा खाता है।